क्या आपको पता है कि दुनिया में एक ऐसा भी पक्षी है जिसका हाइट 2.8 से ज़्यादा भी हो सकता है, या कहे कि ये 150 केजी से 200 केजी तक हो सकता है। तो सुनने में कुछ उटपटा सा लगेगा, तो आइए जानते हैं उस पक्षी का नाम जो दुनिया में सबसे बड़ा में और सबसे भारी में गिनती आता है। वो पक्षी शुतुरमुर्ग है। इसके दो प्रकार की प्रजाति पाई जाती है। ये अफ्रीका के जंगलों तथा अफ्रीका में लोग पालते भी हैं।